अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, रफ और फिजी हो रहे हैं, आपको चाहिए सिल्की, शाइनी और नेचुरली स्ट्रेट हेयर, तो एक हेयर मास्क तैयार कर लीजिए। इसके लिए आपको चाहिए 2 चम्मच कोकोनट ऑयल जो आपके बालों को नेचुरल मॉइस्चराइजेशन देगा, 2 चम्मच एलोवेरा जेल जो आपके बालों को हाइड्रेट करेगा, स्किन को हाइड्रेट करेगा, 1 विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कीजिए और साथ में ऐड कीजिए 1 चम्मच कॉफी पाउडर। कॉफी पाउडर आपके बालों को शाइनी बनाता है, सिल्की बनाता है। को मिक्स कर लीजिए और तैयार हो गया आपका हेयर मास्क। इसे बालों को वॉश करने के आधे घंटे पहले अच्छे से गीले करके अप्लाई कर लीजिए, रूट से लेकर एंड तक, और सल्फेट फ्री शैम्पू से वॉश कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए।